क्या सच में एप्पल को फ्रिज में रखने के बाद उसका जूस निकाल सकते हैं? दरअसल दोस्तों, यह बंदा यूट्यूब पर एक वीडियो देखता है जिसमें दिखाया जाता है एप्पल को फ्रिज में रखने के बाद उसको निचोड़ने पर उसका जूस निकलता है। लेकिन इस बंदे को वीडियो पर जरा भी यकीन नहीं होता, तो या उसे जांचने के लिए एप्पल को फ्रिज में रख देता है, इसके बाद एप्पल को निकालता है। अब देखना यह है क्या सच में एप्पल को निचोड़कर उसका जूस निकाल सकते हैं। लेकिन उसे देखने से पहले आप लोग पानी और शराब में से किसे पीना पसंद करो? मेरी तरह पानी पीने वाले लोग ही इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। और देखो, जब इस तरह से लाइक सब्सक्राइब करके रीमिक्स वाले पर क्लिक करके यूज द साउंड पर प्रेस करेंगे तो कुछ इस तरह मैजिक हो।